أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج کا جو موضوع ہے سوشل میڈیا دعوت و تبلیغ کا ایک مؤثر ذریعہ ہے. آپ دیکھیں گے کہ مسلمان، چاہے وہ عرب اور خلیج کے ہوں، مصر اور افریقہ کے ہوں، مصر حالانکہ افریقہ کا ایک حصہ ہے، اور بر صغیر کے مسلمان ہوں، ترکی اور یورپی مسلمان ہوں، امریکہ کے مسلمان ہوں، آسٹریلیا کے مسلمان ہوں، سوشل میڈیا کو دعوت و تبلیغ کے لیے استعمال کرتے ہیں اور بکثرت استعمال کرتے ہیں، الحمدللہ. اس کی افادیت بھی ہے، لیکن میں ایک چیز نوٹ کیا انٹرنیٹ پر کہ اکثر لوگوں کو یہ کہتے ہوئے میں سنتا ہوں کہ نصارہ کو دیکھو، یہود کو دیکھو کہ ان کی کتنی چینل ہیں، ان کی کتنی ویب سائٹ ہیں، اور ہم لوگ کتنے پیچھے ہیں. ایسا ہم بہت سنتے ہیں، اور ہم اہل السنہ والجماعہ، یا ہم جنہیں کہتے ہیں کہ السلفیون، اہل الحدیث، ان کے بھی کچھ حضرات کی زبانوں سے سنتے ہیں کہ شیعہ کے دیکھو، ان کے دیکھو، اتنے ویب سائٹ ہیں، ہم لوگ کچھ بھی نہیں ہیں، پیچھے ہیں. یہ جو میری شخصی رائے ہے، کسی کو اس سے اتفاق کی ضرورت نہیں ہے. کسی کا ایسا موقف ہو تو ٹھیک ہے، نہیں ہے تو اختلاف کی مکمل گنجائش ہے. ہوتا یہ ہے کہ سوشل میڈیا کا یہ بھی ایک پہلو ہے کہ جس کے ہاتھ میں میک ہوتا ہے اسی کی بات غالب رہتی ہے، اسی کی بات جاتی ہے لوگوں تک. جو اختلاف کرتے ہیں ان کی بات دب کے رہ جاتی ہے. تو اس تناظر میں نہیں کہہ رہا ہوں، میں ایک میری شخصی رائے ہے. میں اس طرح کے مزاج کو قطعاً پسند نہیں کرتا ہوں. میں نے انٹرنیٹ سے متعلق جو کتابیں لکھی گئی ہیں یا جو گوگل پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کس حد تک رونا رونا ہے بتائیے، یہ اچھی چیز نہیں ہے. ایک صحیح البدن، صحیح العقل اور صحیح الفہم انسان کے لیے اس طرح کی سوچ اچھی بات نہیں ہے. آگے بڑھتے رہیں، البتہ نظر رکھیں کون کتنا کام کر رہا ہے، کیا کر رہا ہے، لیکن اس طرح کا جو معاملہ ہم دیکھتے ہیں، اس طرح کی باتوں سے ہمتیں پست ہو جاتی ہیں لوگوں کی. لوگ جو ہے بیٹھ جاتے ہیں، سوچنا بند کر دیتے ہیں، گھبرا جاتے ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. میں ایک مثال میں آپ کو دیتا ہوں، اللہ جزائے خیر دے مولانا سیف الرحمان مبارک پوری کو رحمہ اللہ. آپ نے جو اللہ کے رسول کی سیرت لکھی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی جو امتیازی خصوصیات ہیں، کئی پہلو ہیں، اور آج دنیا کی مقبول ترین کتابوں میں سے ایک ہے وہ، ماشاءاللہ، اور دنیا کی سب سے زیادہ چھپنے والی کتابوں میں سے بھی ایک کتاب ہے. لیکن ایک جو میں بات بتانا چاہ رہا ہوں، میرے مجھے جو کہنا ہے وہ یہ کہ اس کا جو اسلوب ہے بہت جذاب ہے، بہت جذاب ہے. باتیں وہی ہیں جو دیگر جو سیرت نگار لکھتے ہیں نا، وہی باتیں ہیں، لیکن جو اسلوب اختیار کیا آپ نے، بہت ہی جذاب پہلو اسلوب ہے وہ. اور ایک واقعے کے بعد، ایک معرکہ، ایک غزوہ کے بعد جو دوسرے سے جو ربط جو پیدا کرتے ہیں، وہ بھی بہت نمایاں چیز ہے. خندق سے متعلق جو انہوں نے لکھا ہے، خندق سے متعلق کہنے کو اگر آپ پڑھیں گے اللہ کے رسول کی سیرت کو صلی اللہ علیہ وسلم، آج کل تو ماشاء اللہ خندق کا جو غزوہ ہے اس سے متعلق ہی کتابیں آ چکی ہیں، تاریخی اعتبار سے، اس میں جڑے فقہی مسائل، اس میں صحابہ کی قربانیاں، ایک ایک جو مطلب مختص ہے اسی سے متعلق، جیسے بدر سے متعلق، احد سے متعلق ہے، خندق سے متعلق بھی ہیں.
غزوہ خندق سے متعلق صحابہ کی جو کارکردگی رہی ہے یہ آپ پر تو بالکل نمایاں ہے الحمدللہ جو میرے سامعین ہیں. ایک جو بات بتانا چاہ رہا ہوں میں آپ کو, مولانا سفیر الرحمان مبارک پوری کو اللہ جزائے خیر دے, ان کا جو اسلوب بتا رہا ہوں میں آپ کو, کتنے وہ تیز دماغ اور کتنے عالی دماغ انسان تھے ماشاءاللہ بحیثیت عالم دین. اتنا گمبھیر مسئلہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لڑائی تک نہیں لڑے غزوہ میں, مطلب اتنی طاقت نہیں تھی نا, اتنی طاقت نہیں تھی کہ افراد کا مقابلہ افراد کے ذریعے سے کروائیں, اتنی تو طاقت نہیں تھی, لیکن اس عظیم معاملے سے نمٹنے کے لیے جو کھدائی ہوئی ہے وہ خود ایک خطرناک معاملہ, بڑا معاملہ جسمانی اعتبار سے, ذہنی اعتبار سے بہت ہی مطلب گمبھیر معاملہ, سب جانتے ہیں. اسے انہوں نے جس اسلوب میں پیش کیا ہے ایسی معلوم ہوتا ہے کہ جو ہے مطلب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی جو خاص جو مشیر تھے صدیق اکبر عمر بن خطاب اور دیگر جو اصحاب اکرام, اور اتنی آسان اس کو ایسا بتایا انہوں نے لکھ کر کے, آپ پڑھیے دوبارہ جا کے, اور میں بھی اب پڑھ کے نہیں آیا ہوں حقیقت بتا رہا ہوں, میں بھی پڑھ کر کے زمانہ ہو گیا لیکن بالکل میرے ذہن میں جو باتیں منتقل ہو گئیں وہ, لیکن جو انہوں نے اس بات کو جو بتائے نا ایسے بتائے ہیں کہ گویا کہ مطلب ہم غالب تھے, اقدام ہمارا تھا, پڑھنا ہمارا بھاری تھا, مطلب فکری اعتبار سے کتنے مضبوط تھے وہ بتاتے ہیں اس میں, وہ ایسا لفظ نہیں لکھا انہوں نے فطری اعتبار سے کتنے مضبوط تھے, لیکن اس کو اس انداز میں بتایا نہیں گیا ہے کہ بالکل پسینہ چھوٹ گیا تھا, گھبرا گئے تھے, لڑائی نہیں لڑ سکے, یہ نہیں ہو سکا, خندق کی کھدائی کر کے بچانا پڑا اپنی جان کو, جان کے لالے پڑ گئے تھے, ایسے نہیں بتایا انہوں نے, اس انداز میں بتائے ہیں کہ کاش میرے پاس الرحیق المختوم ہوتے تو میں پڑھ کے آپ کو سنا دیتا, اور یہ بھی پہلے سے میرے پاس طے شدہ بات نہیں تھی, اللہ شاہد ہے, اچانک میرے ذہن میں یہ بات ہی ہے کہ مولانا سفیر الرحمان مبارک پوری رحمہ اللہ نے اس واقعے کو اس انداز میں بتائے ہیں کہ جو ہے جیسے اللہ کے رسول کو خبریں موصول ہوئیں کہ جو ہے مطلب کچھ کفار قریش ہیں, بنو غطفان اوپر سے آ رہے ہیں, 10,000 کا لشکر ہے, تو آپ نے مطلب جو ہے مدینہ کی جو مرکزی جگہ تھی وہاں کا جائزہ لیا کہ کیا کیا جائے, کیسے نمٹا جائے, کیسے مقابلہ کیا جائے, اور آپ نے وہ ایسے معلوم ہو رہا تھا کہ جو مطلب کوئی معاملہ نہیں, مطلب ہم غالب تھے فکری اعتبار سے, ایسے نہیں کہ ہم پسپا تھے, ہم لڑائی نہیں کر پا رہے تھے, افراد کی قلت, سواری کی قلت, ہتھیار کی قلت کے باوجود بھی کھدائی کر کے ایسے معلوم ہو رہا ہے کہ ہم غالب ہیں, ہم کتنے مہان لوگ ہیں, ایسے ثابت کیا انہوں نے, سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ چیز کی ضرورت ہے, یہ نہیں کہ جو ہے مطلب ہم لوگ نیٹ پہ دیکھتے ہیں, آپ کچھ بھی مارے کہ اہل السنہ والجماعت کے کتنے ویب سائٹ آتے ہیں, کتنی چیزیں آتی ہیں, پھر بھی رونا روتے رہتے کہ ہم کچھ بھی نہیں ہیں, شیعہ غالب ہیں, ہم کچھ بھی نہیں ہیں, قادیانی غالب ہیں, ہم کچھ بھی نہیں وہ غالب ہیں, پھر ہم کچھ بھی نہیں ہیں تو کیسے پھیل رہا ہے یہ سب, کیسے لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں, کیسے لوگ سلفیت کی طرف آ رہے ہیں, کیسے لوگ اپنے دین کے, اپنے مسلکوں کے, اپنے باطل دین کے تحفظ کی فکر میں ہیں سب, کہ کیسے ہمارے افراد کو بچایا جائے, کیسے جو یہ کیا جائے, تو یہ ایک طرح سے جو میری شخصی رائے ہیں کہ بھائی اس حد تک رونا دھونا, اس حد تک مایوسی, اس حد تک ڈر خوف یہ دل سے نکالنا چاہیے, اقدامی پہلو ہونا چاہیے, اور اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم جتنا کر رہے ہیں بہت کر رہے ہیں, بہت اچھا کر رہے ہیں, اور لوگ ہم کو قبول کر رہے ہیں الحمدللہ. ہم بہت سارے لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ سلفی لوگ کیا خدمت کر رہے ہیں, کیا کام کر رہے ہیں, خاموش بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو دیکھو, ان کو دیکھو, ان کو دیکھو, بھی پچھلا 10 سال کا ریکارڈ اٹھا کے دیکھو, کہیں ایک اہل حدیث کی مسجد تھی آپ 10-10 ہیں, کہیں ایک مدرسہ تھا آپ 5-5 ہو گئے ہیں, کبھی مسجدیں خالی ہوتی تھیں آپ پورے اہل حدیثوں کی مسجدیں نظر آ رہے ہیں, تو یہ ایک کہاں سے آ گئے یہ لوگ, کیسے ہو گئے بغیر محنت کے, بغیر مشقت کے, تو الحمدللہ محنتیں ہیں لیکن ہم کہیں نہ کہیں اس سوچ میں مطلب وہ سوچ غالب آ گئی ہماری, یہ غلط سوچ ہے, میں اس کو بالکل بہت ہی مریض سوچ کہتا ہوں. بہرحال یہ جو نشست ہے دوسری جو میرا موضوع ہے سوشل میڈیا دعوت و تبلیغ کا ایک مؤثر ذریعہ, بالذات گفتگو کرتے ہوئے میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ سوشل میڈیا میں ہم جب دیکھتے ہیں, معلوم کیا میں نے لوگوں سے, خود مجھے بھی اتنی باتیں نہیں معلوم تھی کہ سوشل میڈیا میں کتنی چیزیں آتی ہیں, میرا اشتہار بننے کے بعد معلوم ہوا کہ اس میں کتنی چیزیں آتی ہیں, جو ہمارے ناصر بھائی حیدرآباد کی جزاہ اللہ خیر جو اشتہار بناتے ہیں, انہوں نے سوشل میڈیا میں کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں اشتہار میں انہوں نے کچھ ڈالا ہے انہوں نے فوٹو کے طور پر, تب مجھے معلوم ہوا کہ اتنی چیزیں بھی ہوتی ہیں, اور بھی بہت ساری چیزیں ہوں گی ہمارے استعمال میں نہیں ہیں, لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں آپ کو نہایت آسانی کے ساتھ کہ ایک عام انسان جو موبائل استعمال کرتا ہے, واٹس اپ تو تقریباً لوگ استعمال کرتے ہیں, مرد بھی خواتین بھی سب استعمال کرتے ہیں, فیس بک تقریباً لوگ استعمال کرتے ہیں, ان دو چیزوں میں جو مختلف جو آپشن ہیں ہمارے پاس اپنی بات کو پہنچانے کی,
वो खुद इतने ज़्यादा हैं, इतनी कसरत से हैं और इतने मुफीद और मुअस्सिर हैं कि अगर हम दीगर चीज़ों को अगर लेना चाहें तो फिर वो बात बड़ी बन जाती है। जैसे ईमेल है, वो भी एक मुअस्सिर तरीन ज़रिया है, लेकिन बहुत कम लोग इस्तेमाल करते हैं उसको। व्हाट्सएप का इस्तेमाल का मुकाबिल कोई है ही नहीं अभी तो, वो और फेसबुक। तो मैं जो बातें बताना चाह रहा हूँ आपको कि बहैसत एक मुसलमान, एक मुबल्लिग, मैं और आप अपनी बात करें, या जो लोग हमको सुन रहे हैं जिनको हम एक एक सतह का देखते हैं कि भाई एक आलिम दीन, एक मुबल्लिग, एक दाई, मर्द हो कि औरत हो, अपने अपने दायरे में हम इसको कितना मुअस्सिर बनाएं। दावत तबलीग का जो हिस्सा है उसको अहले इल्म चार हिस्सों में तकसीम करते हैं। दावत तबलीग का जो हिस्सा है इसको अहले इल्म चार हिस्सों में तकसीम करते हैं। एक है खुद दाई, दाई के सिफात, यानी खुद दाई को कैसे होने चाहिए, उसकी सोच, उसकी सिफात, उसका अंदरून, मैं कुछ बातें बताऊंगा इंशाल्लाह, वो कैसी होनी चाहिए। फिर एक दूसरी चीज़ आती है दावत तबलीग का मौजू, मौजू क्या हो, एक हो शख्सियत, एक दाई, एक दावत तबलीग से मुताल्लिक क्या क्या मौजूआत हो सकते हैं वो। एक तीसरा है कि हमारा मदऊ, कि हम किसको बात पहुंचा रहे हैं। मिसाल के तौर पर मैं आपको बताऊंगा जब मदऊ में आऊँगा इंशाल्लाह। और चौथी चीज़ होती है उसलूब पेश करने का, वसाइल क्या होने चाहिए पेश करने के। इन चार हिस्सों को दावत तबलीग का जो वसी मौजू है इसको चार हिस्सों में बांटते हैं अहले इल्म। इसीलिए अहले इल्म कहते हैं कि दावत तबलीग एक शौक़ का नाम नहीं है, एक जज्बात का नाम नहीं है। जो मुसलमानों में शौक़ है बहुत अच्छी बात है, लेकिन उनको एक दाई बनना चाहिए, पोस्टमैन नहीं है वो, बात यहाँ का ख़त वहाँ तक पहुँचा दे रहे हैं, ऐसा नहीं है, वो दाई हैं। उनको उसमें ख़त में क्या लिखा हुआ है पहले उनको अमल करना पड़ेगा अपनी ताकत के बकदर, वो दाई हैं। और दावत तबलीग का जो मौजू है वो आज़ाद नहीं है, हमारे पास जो है मतलब पहले से लिखा हुआ है, पहले से तयशुदा है, बताया जा चुका है मौजू और दावा क्या है, मैं आगे बताऊँगा इंशाल्लाह। और हमारा जो मदऊ है उसको हम किस तनाजुर में समझें, मदऊ कौन कौन हो सकता है, और फिर पेश करने का उसलूब, वो भी हम आज़ाद नहीं हैं, अल्लाह सुबहानहु व तआला ने उसके लिए हमारे लिए बंदोबस्त कर करके रखा है। इस तनाजुर में देखना चाहिए। मेरा तजर्बा ऐसा होता है कि ये असालिब होने चाहिए, वो ज़िमनन सानवी हैसियत उसकी, सेकेंडरी हैसियत है उसकी। पहले हम ताबे हैं नस के, रसूल हमारे नमूना है अलैहिस्सलाम। तो इस एतबार से जो हमारा सोशल मीडिया है जिसे मैं और आप रोज़ाना इस्तेमाल करते हैं, हमारी ताकत के बाहर की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, कम अज़ कम मेरे सोच में कितनी बातें, मैं जो इतना इस्तेमाल करता हूँ उसको मैंने लिखा है, आप उसको जोड़ते हुए जाइए। ये जो एक दाई है, दाई के एतबार से हम जो मोबाइल इस्तेमाल करते हैं, जो हमारा जैसे प्रोफाइल है, हमारे स्टेटस हैं, या हम जिस ग्रुप के एडमिन हैं, या ख़ुद मान लीजिए कि मेरा अपना ज़ाती ग्रुप है, या मैं किसी ग्रुप में रहता हूँ और मुझे कुछ भी भेजने का हक़ है, इजाज़त है, या मैं किसी के वसीले से भेज सकता हूँ ग्रुप में एडमिन के ज़रिए से, जिसमें ग्रुप में सभी चीज़ें डाली जाती हैं, फेसबुक में मुझे अपना खुद लिखना पड़ता है, तो ऐसी सूरत में बहैसत हम एक मुसलमान फेसबुक इस्तेमाल करने वाले, स्टेटस का जो है इस्तेमाल करने वाले, हम एक दाई हैं, उस एतबार से उसको इस्तेमाल करना चाहिए। गोए का एक वसीला है, क्यों समझ लीजिए कि बहुत सारे लोग हैं उसमें आपको अल्लाह का तारुफ करने के लिए एक मौका दिया जा रहा है, क्या बोलेंगे आप, जाके गाना गा के आएंगे, बताइए आप, आपको एक मौका दिया जा रहा है, इतने सारे लोग हैं उन्होंने अपने मजहब का पेश किया, आपके पेश किया, आके नाच के जाएगा वो, ये तो उसी माने में होगा कि आपको अल्लाह का दीन पेश करने का एक मौका दिया जा रहा है और वो आके नाच के जा रहा है, वो आके गाना गा के जा रहा है, यही माना है उसका। आपको अपनी आखिरत बनाने के लिए स्टेज दिया गया था, एक दूसरा आदमी दे रहा आपको, बनाने वाला एक गैर मुस्लिम है, वो आपको दे रहा है स्टेज और आप जो है उसमें भी एक नाच के चले जा रहे हैं, नसलुल्लाह सलामा, या ना दुनिया से ताल्लुक है ना आखिरत से ताल्लुक है, कुछ भी ऐसे करके चले जा रहे हैं। एक गैर मुस्लिम आपको स्टेज दे रहा है तो आप उसको मौका के तौर पर मानिए उसको और बना लीजिए अपनी जन्नत, बना लीजिए अपनी आखिरत, कितनी बड़ी बात है। आप अपनी आखिरत बनाएंगे तब भी उसे उसकी तो आखिरत नहीं बनने वाली है, अल्लाह के मुसलमान हो जाए, लेकिन आप इतनी अजीम चीज़ को छोड़ दे रहे हैं और अपने लिए जहन्नम बना ले रहे हैं, नसरुल्लाह सलामा, कितनी बदबख्ती है ये, अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम। चलिए, ऐसे में हम जो सोशल मीडिया इस्तेमाल करते हैं बहैसत दाई, हमारे अंदर इस बात की हिर्स होनी चाहिए कि हम
उम्मत को सही तालीम देने के हरीस हों, यानी व्हाट्सअप हो, हम हरीस हैं किस बारे में कि मैं सुबह में व्हाट्सअप खोलूं और शाम में व्हाट्सअप बंद करने तक मैं हरीस रहूं कि मैं लोगों को कैसे अल्लाह का दीन पहुंचाऊं। ये पहली बात, वो क्या देंगे, कितना देंगे, वो बात की बात है। ये हिर्स तो होनी चाहिए कि भाई मेरे पास आज मोबाइल मिल गया है, अब मेरे पास नेट मौजूद है, अब मैं इसको कैसे इस्तेमाल करूँ मेरे दीन के लिए, अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए। ये हिर्स मोबाइल लेने के साथ होनी चाहिए, इस पर भी अजर मिलेगा अल्लाह के यहाँ। क्योंकि मैं आम आदमी नहीं हूँ, मैं एक मुसलमान हूँ, एक दाई हूँ, एक मुबल्लिग हूँ। मेरे पास जो इस तरह का जो उम्दा फ़ोन है, इस फ़ोन के इस्तेमाल को जिसमें मैं व्हाट्सअप इस्तेमाल करता हूँ, पहले मैं हरीस रहूँ उम्मत मुस्लिमा से मुतालिक, उम्मत मुस्लिमा से मुतालिक, गैर मुस्लिम से मुतालिक, अल्लाह का दिन पहुँचाने का एक ज़रिया है मेरे पास, और बहुत मेहरबान होना चाहिए उम्मत मुस्लिमा के हक़ में। लोगों की हिदायत, लोगों की रहनुमाई, इसमें से बेशतर चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। मेरे जहन से बात निकल गई थी कि डॉक्टर सईद इब्न अली इब्न वहफ अल कहतानी रहमतुल्लाह, उनकी जो फ़िक़्हुद दावा फ़ी सहील इमाम बुखारी है, मैंने ये जो तकरीबन बातें वहीं से मैंने ली हैं, कुछ बातें मेरी हैं लेकिन मैंने तकरीबन बातें यूँ समझ लीजिए 80% हिस्सा डॉक्टर सईद इब्न अली इब्न वहफ अल कहतानी का है, कहीं भूल ना जाओ मैंने बोल दिया है। इसी तरह से इस मोबाइल को या फेसबुक या जो भी और भी हो सकते हैं, और भी लोग इस्तेमाल करते हैं, बुनियादी तौर पर इस ये बात हमारे दिल में आनी चाहिए कि मैं अल्लाह ताला की मखलूक़ यानी इंसानों को अल्लाह से जोड़ने का ज़रिया बन जाऊं। जैसे लोग बोलते हैं ना बच्चा गुम गया है, फ़ोटो डाल देते हैं, एक आदमी के दिल में रहम आता है कि इसके लिए मैं कुछ कोशिश करूँ। पुलिस डिपार्टमेंट जो होता है वो तो उनका फरीज़ा है, लेकिन आम इंसान भी परेशान रहता है, एक इंसान हमदर्द है वो, और वो को भी करना चाहता है, कम अज़ कम एक आदमी आगे बढ़ाता है कि देखो एक हादसा हुआ है, ज़रा देखे इस मामले में। वो तड़प, वो दर्द हमारे अंदर होनी चाहिए कि ये बंदा भटक गया है, अल्लाह से टूट गया है इसका रिश्ता, इसको मैं क्या लिखूं, कैसे करूं। मतलब आप अपील नहीं कर रहे, मैंने शुरू में कह दिया है इसमें अपील करने वाली बात नहीं, अपील करने की ताकत है तो और अच्छी बात है। आप बराह रास्त कहते हैं कि भाई आप है ना, मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ, मैं आपके लिए लिखा है, उतनी हिम्मत है, उतनी जुरत है, उतना आपके पास उसकी उतनी आसानी है, तो बहुत अच्छी बात है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन मैं कहना चाह रहा हूँ कि आम इंसान जो डरता है, घबराता है, किसी से ताल्लुक़ रख नहीं पाता है, लेकिन जो है मतलब हम किसी को देख लेते हैं गलती करते हो लेकिन कहने की हिम्मत नहीं रखते हैं। आप अपने स्टेटस से उसकी ज़िंदगी बदलिए, आप बहुत हल्का काम, आप तजुर्बा करके देखें, जो लोग करते हैं वो अपना तजुर्बा ज़रूर बयान करेंगे आपको, वो यकीन बताएंगे कि हमने कैसे हमने बदल दिया लोगों को, हमने लोगों की सोच बदल दी, हमारे से जुड़ने की वजह से उनके स्टेटस बदल गए, उनके स्टेटस में सुधार आ गया, हम ये कह सकते हैं ना। हमने देखो कैसे आहिस्ता आहिस्ता करके हमने उनकी सोच कैसे बदल दी, हमने बताया नहीं कभी उनसे, हमने अपील नहीं की, दावत नहीं दी, कहा नहीं हमने उनको, हमने बस एक नज़र डाल दी उन पर और हमने आहिस्ता से काम किया उन पर। ये चीज़ है, इतना बड़ा रोल अदा कर सकते हैं हम। अल्लाह सुबहान व तआला की तज़ीम, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तंजीम हमारे दिल में होनी चाहिए। हम किसी का स्टेटस देखते हों, किसी की प्रोफाइल देखते हों, उसमें लड़की की तस्वीर हो, फहश अशार हो, या गैरुल्लाह से इस्तिमदाद वाली बात हो, दिल दहल जाना चाहिए, अल्लाह की अजमत आ जानी चाहिए। क्यों? मैं एक मुसलमान हूँ। हम किसी के फेसबुक में कुछ पढ़ लेते हैं, गैरत जाग जानी चाहिए, इसलिए मैं एक मुसलमान हूँ। नहीं, उसकी अपनी राय है, उसका अपना नुक्ते नज़र है, ऐसा नहीं कहना चाहिए। मेरे बाप को कोई गाली दे मैं यही कहूँगा, उसका अपना एक मौक़िफ़ है, बताइए आप दिल पर याद रख के, ऐसा हो सकता है? ऐसी बिल्कुल नहीं हो सकता है। बात जब रब्बुल आलमीन की आती है तो सुभान अल्लाह, तो एक इस मामले में बहुत हसासियत होनी चाहिए। इसी तरह से हम जो मोबाइल इस्तेमाल करते हैं या फेसबुक इस्तेमाल करते हैं, एक दूसरी बात बता रहा हूँ दाई से मुतालिक ही, कि इसमें हम इल्म हासिल करना चाहिए, इसमें इंतखाब करना चाहिए किन अफराद से हम जुड़ें, किस तरह के ग्रुप में हम दाखिल हों, इसलिए कि बुनियादी चीज़ सही इल्म, बुनियादी इल्म, ठोस इल्म, सब्र के साथ हम लेने का जज्बा हम रखें, तभी हम अच्छे दाई अच्छे मुबल्लिग बन सकते हैं। और फिर हम देखते हैं ग्रुप में आमतुन नास को भी जुरत देखिए आप, एक मसाला आता है, झट से जवाब दे देते हैं हाँ कर सकते हैं, आपको मालूम है ना, फिर भी आप अपनी हैसियत को जानिए, कौन है आप इस लायक नहीं है कि आप कह दें, पहले ही आपको मालूम है, आपने मिंबर पर सुना होगा, शेख इब्न बाज़ का फतवा पढ़ा होगा, आप मत कहो ऐसे हाँ कर सकते हैं, आप बोलो मैंने शेख इब्न बाज़ का फतवा पढ़ा था, उसमें हाँ हाँ करने की बात है, आप वो डालिए,
आप मत बोलिए हाँ, क्योंकि आपकी वो हैसियत नहीं है, आप इस लायक नहीं है। जो मुशाहिदीन है मैं उनको बता रहा हूँ, अगर किसी के पास इल्म नहीं है, एक साहिब इल्म भी हो ग्रुप में, उनके पास इल्म नहीं है, वो कह दें ला अदरी वल्लाहु आलम, ये एक दयानतदारी है। लेकिन हम आम मतुन्नास को देखते हैं जुरत कर सकते हैं, कोई हवाला पूछते हैं दे देते हैं, आप अहले इल्म के होते हुए आप खामोश रहें, ये अहमकाना जुरत गलत चीज़ है। आपके होते हुए घर के किसी मसले में कोई पूछते हैं, आप बोलना शुरू कर दें, बच्चे माँ नहीं रोकेगी आपको, भले ही आपके इल्म में है वो बात, लेकिन माँ नहीं रोकेगी आपको, बाप नहीं रोकेगा आपको कि तू बोल रहा है इतना छोटा बच्चा होके। बात तो सही है, तो शरीयत का मामला अल्लाह ने रखा है ऐसा निज़ाम, अहले इल्म गुफ्तगू करेंगे शरीयत से मुतालिक। आप सीखें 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 सीखते रहें, जब अहले इल्म आप पर एतबार करेंगे हाँ आप इस लायक हैं, तो फिर आप बताइए। तो ये बड़ी अहम चीज़ है दाई के लिए। और जब हम देखते हैं कि ग्रुप में फेसबुक पर स्टेटस पर अच्छे खासे लोग, मैं बता रहा हूँ ना आपको, मैं बिल्कुल आम लोगों की बात नहीं कर रहा हूँ, जो लोग मदरसे में पढ़ते हैं मैं उन तक की बात बता रहा हूँ, अहादीस ऐसे ही नकल कर देते भेज देते हैं आगे, दिक्कत होनी चाहिए। मैं तकरीरें सुनता हूँ कुछ वाइजीन की, एक हलके के उलमा की, वो आदि हैं किसके हदीस सुनाते हैं, कभी कभार तो हूबहू हदीस सुनाते हैं, फिर भी औ कमा कल अलैहिस्सलाम, इतने तकल्लुफ की ज़रूरत नहीं। मैंने जितने भी अहले सुन्नत के उलमा हैं, चाहे शेख इब्न बाज़ हों, शेख इब्न उसैमीन हों, शेख अल्बानी हों, शेख सालेह अल फौज़ान हों, बाहयात उलमा में से दीगर असहाब इल्म को हमने देखा, चाहे उनके पास लिखा हुआ हो, अगर लिखा हुआ भी नहीं है तो हदीस जब सुनाते हैं तो बिज़ब्त, इल्ला ये कि अचानक सवाल आ जाए और वो हदीस मुस्तहज़र ना हो तो बात अलग है। पूरी तरह तैयारी करके आने के बाद भी हदीस को औ कमा कल अलैहिस्सलाम क्या माना, मतलब इतनी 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 गफलत क्यों? एहतियात, ऐसे ऐसे एहतियात की ज़रूरत नहीं है, हदीस नकल करके देख के किताब से भी पढ़ते हुए औ कमा कल अलैहिस्सलाम इसकी ज़रूरत नहीं है। बात मेरी वाजी हो रही है आपको? ये उसी बात होगा गया कि हमने गफलत बरती हमने, तो ग्रुप में हो या कहीं भी हो हदीस जब लिखते हैं तो अगर आपको याद नहीं है देख करके लिखें और बिज़ब्त नकल करें, ये बड़ी अहम चीज़ है एक दाई के लिए। एक तो दाई के अखलाक, दाई का अल्लाह से ताल्लुक़ खुद ज़ाती तौर पर, क्योंकि हम जो मोबाइल इस्तेमाल करते हैं हम आम इंसान नहीं हैं, हम एक दाई एक मुबल्लिग़ हैं, इसमें इसका गैर मामूली एहतमाम होना चाहिए। इसी तरह से जो बात हम नकल करते हैं मसादिर असलिया से नकल करना चाहिए, आयत करीमा को बिज़ात मुसफ़ देख करके नकल करें अगर हाफिज़ हैं, तब भी हाफिज़ नहीं है तो बदरजा ओला, हदीस मुबारक में ज़िम्मेदारी बढ़ जाती है, कहीं से भी देखें कहीं से भी लिख लें ऐसा नहीं, रियाज़ुल सालिहीन से देख करके लिखें और लिखें कि आप मुत्तफ़क़ ना लें, नहीं ख़ियानत है, नीचे लिख दिए मैंने रियाज़ुल सालिहीन से नकल किया है। अगर आप में इतनी हिम्मत नहीं है, हौसला नहीं है, या आपके पास बड़ी किताबें नहीं हैं, सही बुखारी सही मुस्लिम, इमाम नवी ने कहा कि मुत्तफ़क़ुन अलैह अखरजहु शैखान, तो आप बोलिए इमाम नवी ने कहा कि अखरजहु शैखान, और जो ऐसे वैसे नकल कीजिए, आप रियाज़ुल सालिहीन का हवाला दें, बुलूग़ुल मराम का हवाला दें, ये बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, बुलूग़ुल मराम से नकल करें और इब्न हजर और सही बुखारी का हवाला दें, अखरजहुल बुखारी फी सही, गलत है, भले ही उसमें नंबर लिखा हुआ है सही बुखारी का जदीद अंदाज में, आपने नहीं देखा अपना मत करें ऐसा, जिम्मेदारी की बात है, सामने वाला हो सकता है हू बहू नकल कर दे उसको और याद कर ले उसको और आगे पहुंचा दे उसको, और जो अहादीस के जो अल्फाज हैं हो सकता है वो हदीस के अल्फाज सही मुस्लिम के हों, हो सकता है वो हदीस के अल्फाज सुन नबी दाऊद के हों और मुत्तफ़क़ुन अलैह लिख दिया गया हो, कहीं भी चूक हो सकती है, तो आप जिस किताब से नकल किए हू बहू वहीं का हवाला दें, आप बरी हो जाए, तकल्लुफ ना करें, आपकी सतह उतनी ही है या आपको उतना ही वक्त और फराग मिला है आप उतना ही कीजिए, ये बड़ी अहम चीज़ है बहसत दाई के जब हम अहादीस नकल करते हैं। इसी तरह से हम देखते हैं कि बंद कमरे में कोई मुझसे कहता है कि भाई आपसे चूक हुई हदीस का हवाला देने में या मसला बताने में या कुरान की आयत पढ़ने में या किसी का हवाला देने में, तो मैं मान जाता हूँ, भरी मजलिस में कोई कहता है तो मैं मानने के लिए तैयार नहीं होता। ग्रुप में ऐसे ही होता है, इज्तिमाईयत होती है, हमसे कोई कहता है कि आपसे नादानी हुई, आपसे चूक हुई, बात ऐसी नहीं ऐसी है, तो फिर अना का मसला नहीं बनाना चाहिए। आपको कोई ज़ाती तौर पर नंबर में आके लिखता है आपके खास नंबर पे, बात अलग है,
इज्तिमाई तौर पर भी कोई अगर मसला लिख दिया, इसलिए कि उसका फसाद सब पर लाजिम आ सकता है, उसकी गिरफ्त में सब आ सकते हैं, उसकी तंबीह ग्रुप ही में करनी पड़ती है, तो आप जो दलील सही है उसकी तरफ रुजू कर लें, उसको मान जाए। यही हमारा दीन है बहसत दाई और मुबल्लिग की। मसलन किसी ने कह दिया कि भाई हमने आपका स्टेटस देखा, जो हदीस आपने लिखी है वो ऐसी नहीं है, या वो हदीस ज़ईफ़ है, या असल के एतबार से रुजू करेंगे तो वो ऐसे नहीं है, फ़ौरन निकाल देना चाहिए, फ़ौरन हजब कर देना चाहिए उसको। आपने जिनको रखा है ना स्टेटस में, जिनकी तकरीर वो इस काबिल नहीं है कि उनकी तकरीर सुनी जाए, उनसे इल्म लिया जाए, निकालिए उनको, निकाल देना चाहिए। जब अहले इल्म कहते हैं मान जाना चाहिए उसको। उसको अन्ना का मसला, अपने शौक का मसला, मेरी रगबत, मेरा ख्याल, मुझे पसंद, ऐसा नहीं होना चाहिए। शरीयत का मसला अपनी पसंद और नापसंद, ये खाने पीने की अशिया की तरह नहीं है कि मुझे क्या पसंद है क्या पसंद नहीं है, ये दीन है, इसका लिहाज करना चाहिए। इसी तरह से सोशल मीडिया में हम देखते हैं कि हम बाज़ लोगों को कि ये इब्न तैमिया का फतवा होगा, हो सकता है कौलुहू रायुहू, ऐसा नहीं। रहमहुमुल्लाह अजमाइन बड़े उलमा हैं, इन बड़े उलमा का एहतराम अल्फाज में, दिल में भी होना चाहिए, अल्फाज में भी। हम बाज़ लोगों को देखते हैं कि ये अहमद बिन हम्बल का मौक़िफ़ है, ये बुखारी का मौक़िफ़ है, ये इब्न बाज़ का मौक़िफ़ है, भी कौन है ये, और इनसे मुतालिक जब ऐसी वैसी बातें आती हैं दिफा करना चाहिए। एक आम मस्जिद के मौलवी हैं, कोई मस्जिद के हाफिज़ हैं, बात हल्की है, लेकिन जब आइम्मा इज़ाम होते हैं, बड़े उलमा, किबार मर्जा, जिनका फतवा लिया जाता है, जिनकी तरफ लोगों का इहाला किया जाता है, इनका जब नाम आता है, इनसे मुतालिक कोई बात आती है, बड़ी नज़ाकत के साथ लिखना चाहिए, पढ़ना चाहिए, दिफा करना चाहिए उनका। और आप कहना चाहिए कि रुकिए मैं उनकी असल किताब देखता हूँ, उनका मौक़िफ़ क्या है, उन्होंने रुजू क्या नहीं किया है, फिर भी हम कहें कि जो है एक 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 चूक हुई है किसी तौर पर भी। आइम्मा हुदा, आइम्मा इज़ाम, बड़े उलमा किबार, इनका जो मामला है ना बहुत नाजुक होता है, लेकिन हम देखते हैं बाज़ लोगों को एक मसले में गलती होती तो छोड़ ही देते हैं उनको। नादानी है ये, बहुत बड़ी नादानी है। तो ये एक अहम चीज़ है इल्म से मुतालिक। इसी तरह से दाई के अंदर जो हम सोशल मीडिया इस्तेमाल करते हैं, हमारी नीयत बहुत खालिस होनी चाहिए। रिया, नमू, दिखलावा, अपनी ज़ाती शोहरत, ये कतान नहीं होना चाहिए। अब उन्होंने लिखा है, अब मैं लिखता हूँ, अब उन्होंने कहा है मैं कहता हूँ, अब मैं फ़ौरन ये करता हूँ, ऐसा नहीं होना चाहिए। यानी दिल में जज्बा क्या आना चाहिए, हक को वाजे करने का, अपनी शख्सियत को वाजे करने का नहीं, हक को वाजे करने का जज्बा होना चाहिए। अगर हम अल्लाह ताला के हक को ऊंचा करेंगे, अल्लाह ताला के दीन को ऊंचा करेंगे, अल्लाह ताला हमको मकबूलियत अता करेगा, हमको इज्जत देगा, हमें हमारी हमारे लिए कबूलियत लिखेगा रब्बुल आलमीन। इसीलिए मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब अन्नजदी शेखुल इस्लाम रहमहुल्लाह वो कहते हैं ये कुल हाज़िही सबीली अदऊ, अल्लाह ने कहा कि इलल्लाह अदऊ, इलल्लाह अदऊ, इलैयनी अदऊ, इला हिज़्बिन, इला जमातिन, इला किसी और चीज़ नहीं, इलल्लाह। ये छोटी बात नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है। और यहाँ कभी नीयत साफ रहती है, जब इज्तिमाईयत में रहते हैं तो नीयत बिगड़ जाती है। शेख सालेह बिन अब्दुल अज़ीज़ आल शेख हफिज़हुल्लाह, मैं उनका एक दर्स सुन रहा था और वो इस दर्स को सुना करके रो दिए, आगे की बात कर भी नहीं पाए। उन्होंने कहा कि इब्न रजब अल हम्बली रहमहुल्लाह एक मजलिस में बैठे थे अपने तलबा की, एक मसला आया था, उस मसले को बहुत अच्छे से पेश किया इब्न रजब अल हम्बली, दुनिया की मारूफ तरीन शख्सियत में से इब्न रजब अल हम्बली रहमहुल्लाह। तो चंद दिनों के बाद एक उलमा की मजलिस थी जिसमें वो मसला आ गया था, तो कोई भी सैर हासिल गुफ्तगू नहीं कर रहे थे, कोई भी तफसीर से बता नहीं रहे थे। तो इनके जो तलबा थे, तलामीज़ा थे, वो इब्न रजब अल हम्बली रहमहुल्लाह को देख रहे हैं घूर घूर के, आप बात करें, आप तो इतनी अच्छी गुफ्तगू कर चुके हैं, आप करें, आप करें। तो इब्न रजब अल हम्बली रहमहुल्लाह जो है यानी कपड़े से अपना चेहरा ढांप लिया और मजलिस ख़त्म होने के बाद अपने तलबा से कहा कि उस वक्त जो मैं बताया था तो उस वक्त जो है मेरी नीयत बहुत साफ थी, अल्लाह के खातिर मैंने बताया था आप लोगों को। आज इतने उलमा बैठे हुए हैं और कोई भी उस मसले पर, और वो मसले का क्या, कौन सा मसला है, वो शेख साले भी नहीं कहा हाफिज़ाहुल्लाह, शेख साले बिन अब्दुल अज़ीज़ आल शेख ने भी नहीं कहा वो मसला। वो उस मसले से मुतालिक अब मैं गुफ्तगू करूँगा तो मेरे दिल में आया कि जो अब अच्छा मौका है, नहीं सब खामोशी में बोल दूँगा, इसलिए मैंने कहा मेरी नीयत ख़राब हो गई नीयत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए। सुभान रहमहुल्लाह, इब्न रजब अल हम्बली को कौन नहीं जानते, हाथ उठाइए।
आप तो जानते ही, अगर हम मुशाहिदीन से भी पूछें तो सब कहेंगे जानते हैं कितनी कुव्वत अल्लाह ने अता की, कितनी शोहरत अल्लाह ने अता की आपको। नियत दुरुस्त होनी चाहिए शरीयत इल्म में, अल्लाह के दीन दीन के लिए, तबलीग के लिए। ख़ुद को नुमाया करना चाहेगा आदमी, पांच लोग जान लेंगे उसको, अल्लाह ताला दिलों में जगह नहीं देंगे। सुभान अल्लाह, इसको नोट कर ले, ये बहुत अहम चीज़ है। इसी तरह से मैं सोशल मीडिया से जोड़ के ही बात कर रहा हूँ हर बात को, हाँ, कि इसमें मुदावमत होनी चाहिए, हमेशगी। ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक मरतबा हमने किया और उसको छोड़ ही दिए, नहीं, क्योंकि लोग इस्तेमाल कर ही रहे हैं वो। आप भी मुसलसल लगे रहिए, आपको पसंद नहीं है प्रोफाइल रखना, आपको पसंद नहीं है स्टेटस डालना, आपको पसंद नहीं है, लेकिन आप अल्लाह के दीन के लिए कुछ कर दीजिए। लगे हाथों तो कोई पढ़ लेगा, कोई समझ लेगा, कोई सुन लेगा। इसमें मुदावत होनी चाहिए, नहीं मैं दिल उचक गया है मेरा, थक गया हूँ मैं, क्या लिखूँ स्टेटस पे, नहीं, आपका अपना शौक नहीं है, वो इबादत है, दीन है, आप एक मुबल्लिग हैं। आप नहीं तो वो मोबाइल इस्तेमाल कर रहा है, आप उसको कैसे भी काम में लाइए, ये बात है, समझ रहे हैं आप। सोच बदलने की ज़रूरत है कि हम अपना शौक के लिए नहीं लिख रहे हैं, हम ऐसे ही नहीं कर रहे हैं, हमारा मैदान है, हमको देखने वाले, हमको सुनने वाले, हमसे जुड़े हुए लोग हैं, हम उनका फ़ायदा उठा रहे हैं कि उन तक कैसी भी बात पहुंच जाए, तो इसका भी ख्याल करना चाहिए, ये मुदावमत हो। और लोगों का की तरफ से मुबारकबादी, वो हमको लाइक करें, हमको फूल भेजें, हमको जज़ाकल्लाहु खैरन लिखें, कतान इस उम्मीद से मत रहिए। कोई लिख देता है तो उसका अपना मसला है, आप इस उम्मीद पर एक हर्फ भी मत लिखें, एक काम भी मत करें। अल्लाह सुबहानहु व तआला के पास जो है वो हमारे लिए बहुत है, वल आकिबतु लिल मुत्तकीन व रिज़्क रब्बिका खैरुन व अबका, अल्लाह के पास जो है वो बहुत है, खैर खैरुन व अबका। अल्लाह सुबहानहु व तआला किसी के ज़रिए से हमारे लिए दुआई कलिमात निकाल देता है, अल्हम्दुलिल्लाह, नहीं हम इसके मोहताज नहीं हैं, हम मुस्तग़नी हैं, हमने अल्लाह के लिए किया। अल्लाह सुबहानहु व तआला के पास जो है उससे ये होना चाहिए। हम कुछ लोगों को देखते हैं बहुत जल्द दिल बर्दाश्ता हो जाते हैं, हमने तकरीर की किसी ने कुछ कहा ही नहीं, हमने खिताब किया कुछ कहा ही नहीं, हमने किरात पढ़ी कुछ कहा ही नहीं, हमने खर्च किया कुछ कहा ही नहीं। मैं ग्रुप में इतना लिखता हूँ, इतना डालता हूँ, इतने दुरुस्त देता हूँ, और जो है मतलब दुरुस्त देने से मेरा दुरुस्त देने की बात नहीं कर रहा हूँ, किसी के जो दुरुस्त डालते हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ। इतने दुरुस्त हम डालते हैं लेकिन किसी ने हमको शुक्रिया नहीं कहा, जज़ाकल्लाहु खैरन नहीं कहा, किसी ने हमसे कहा कि भाई फलां का दर्स भेजो, हमने भेज दिया, उसने जज़ाकल्लाहु खैरन तक नहीं लिखा। ठीक है, आप मुस्तग़नी रहिए, आपने अल्लाह के लिए किया, जो अल्लाह से मिलता है आपको वो आपके लिए बहुत बेहतर है, इसमें बड़ा दिल होना चाहिए। और खैर के मामले में मुसारात होनी चाहिए, मुसाबका होना चाहिए। आप एक ग्रुप में हैं, कोई आपसे कहते हैं कि मुझे फलां आलिम दीन का नंबर चाहिए, आपके पास है, आप पहल कीजिए, आपको अजर मिलेगा। कोई कहता है कि मुझे इस मौजू से मुतालिक किसी आलिम दीन का दर्स दीजिए, आपके पास फराग है, आप फौरन जाइए, आप चेक कीजिए बड़े उलमा में से जिनके मारूफ हैं उनका उठा के दीजिए, आप ग्रुप में डालिए, मुसाबकत कीजिए इसमें आए। तो ये एक अजीम मामला है। इसी तरह से मैं सियासी नुक्ते नज़र से बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन हम देखते हैं हिंदुस्तान के एक इलाके में कई दिनों से नेट बंद है। मैं उस तराजु में कतान बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बस आपके अंदर की जो चिंगारी है उसको मैं हवा दे रहा हूँ, ये बताने के लिए कि सोशल मीडिया एक मुअस्सिर ज़रिया जब है तो कबल इसके कि ला क़द्दर अल्लाह कोई आफत हम पर आए या कुछ हो जाए, हमारे से चीज़ बंद हो जाए, हमको इससे फ़ायदा उठा लेना चाहिए, हमको इससे फ़ायदा उठा लेना चाहिए। समझ रहे इस बात को, ये बड़ी अहम चीज़ है, इस मामले में हम बहुत ही चौकन्ना रहें। इसी तरह से सोशल मीडिया में हम अल्लाह ताला की इताअत, अल्लाह ताला के दीन की बुनियाद पर अपने आप को इज़्ज़त हासिल करने की कोशिश करें। किस एतबार से, यदि हमारा जो दीनी लगा हुआ है, मेरी और आपकी बात बहुत हल्की है, मैं और आप दीन के तलबा हैं, दीनी इल्म हासिल करने वाले तलबा हैं, हमारा हलका उन लोगों का है जो उलमा हैं या इल्म दोस्त हैं। मैं मेरे मुशाहिदीन की बात कर रहा हूँ, जो आम मुसलमान हैं, अपना हुलिया अपनी सोच ऐसी बनाइए ऐसा लगे कि आप अल्लाह के दीन को पसंद करते हैं, आप अल्लाह के दीन को चाहते हैं, आप अल्लाह के दीन को हमेशा ऊँचा समझते हैं, आप अल्लाह के दीन को अपनी नजात का ज़रिया समझते हैं, उससे अपनी को आप कुव्वत पहुंचाइए, इज़्ज़त हासिल कीजिए। आप चाहते हैं कि मैं अपना हुलिया ऐसा ना रखूं, लिबास ऐसा ना पहनूं, स्टेटस ऐसे ना रखूं जिससे आपके दीनदार होने का सबूत मिले, आप
कम हिम्मत हैं, नीचे उतरते हैं, गोया क्या आप अल्लाह के दीन को अपनी इज्जत का जरिया नहीं समझते हैं। अल्लाह के दीन को अपना इज्जत, अपनी इज्जत का जरिया समझें। अल्लाह के दीन से मुतालिक गुफ्तगू होती है, आप उसे अल्लाह के दीन को ऐसी बात पहुँचाइए, ऐसी बात लिखिए, इससे आपको लगे कि मुझे इसी से इज्जत है, मुझे इसी में कुव्वत है। ये बड़ी अहम चीज़ है, बड़ी अहम चीज़ है। आप अपने बच्चों की तालीम से मुतालिक सोचें, आप अपने घर वालों की तरबियत से मुतालिक सोचें, अपने से मुतालिक, अपनी तिजारत से मुतालिक, अपने सफ़र से मुतालिक, आप वो काम करें जिससे लगे कि अल्लाह के दीन से ही मुझे इज्जत है। कम तर ना समझें, अल्लाह के दीन के इजहार को आप ये ना समझें कि इसमें मेरी इज्जत का मसला है। ये बड़ी अहम चीज़ है। सोशल मीडिया में हम बहुत सारे लोगों को देखते हैं, अपनी पहचान मुसलमान होने के तक नहीं रखना चाहते, समझते हैं कि सबसे जुड़ के रहें, सबसे मिल के रहें। नहीं, गलत बात है। ऐसी सूरत में इंतकाल हो जाएगा तो क्या करेंगे, किसके साथ शुमार होगा हमारा, किसके साथ उठाया जाएगा हमको, कहाँ रखा जाएगा, किसके साथ रखा जाएगा हमको। अल जज़ाउ मिन जिन्सिल अमल। और एक बात ये भी है कि सोशल मीडिया में हम जो बात रखते हैं, करते हैं, बहुत सारी बातें हमको बुरी बातें सुनने को भी मिलती हैं, इस्लाम का कभी मजाक होते हुए भी देखते हैं, अपने अपने नमाज का मजाक, रोज़े का मजाक। तो बहुत सब्र की ज़रूरत है, अल्लाह पर भरोसा रखने की ज़रूरत है, अल्लाह ताला से गिड़गिड़ा के दुआ करने की ज़रूरत है। एक दाई को इसमें इन सब चीज़ों का ख्याल करना चाहिए। इसी तरह से एक दाई को बहसत दाई, सोशल मीडिया का जो इस्तेमाल है, बहुत ही ज़हीन और फतीन होना चाहिए, अक्ल सलीम होनी चाहिए, तेज तर्रार दिमाग होना चाहिए, इल्मी अमानत होनी चाहिए और आम अमानतदारी होनी चाहिए, तजर्बा होना चाहिए कि आप किससे गुफ्तगू कर रहे हैं, फौरन आप क्या करें। आप मान लीजिए कि किसी से आपका इलाका है, किसी से आपका इलाका है, आप देख रहे हैं 10 लोगों में ऐसी बात है या फिज़ा ऐसी बनी हुई है, आप स्टेटस बदल दें, अपना फेसबुक का जो प्रोफाइल होता है वो बदल दें, आप जो है अपनी कुछ ऐसा कुछ लिखें, ऐसा कुछ करें जिससे हालात हाजरा से मुतालिक आप अच्छी खबर दें। मुतअद्दिद बातें आ रही ग्रुप में, आप सही बात कहें वो फौरन डाल दें। ज़हीन होना चाहिए, चालाक होना चाहिए, गबी नहीं होने चाहिए, लेट नहीं करना चाहिए, अलल फौर मसले को, बदनज़मी को दूर करना चाहिए। सोशल मीडिया में बहुत जल्द बदनज़मी हो जाती है, बहुत जल्द मसाइल बन जाते हैं, बहुत जल्द लड़ाइयाँ हो जाती हैं, बहुत जल्द टूट जाते हैं। इस मामले में एडिंग बहुत ज़हीन होना चाहिए एक इसको। इसमें एक बात ये भी होनी चाहिए दावत तबलीग के मैदान में कि जो भी बात हम लिखते हैं, करते हैं, जिसका फ़ज़ल है उसकी तरफ लौटाना चाहिए, जिसकी तरफ, जिससे हमने अक्स किया है, जिससे हमने लिया है, जो उमदगी है उसकी तरफ लौटाना चाहिए। फेसबुक में आपने कुछ नया किया, आपने कुछ नया लिखा, आपने कुछ जो भी जदीद चीज़ें होंगी, मैं इसको मिसाल देकर के नहीं समझाना चाह रहा हूँ, मैं कोई भी ऐसी बात होगी तो ये एतराफ़ जिसका फ़ज़ल है, जिसका एहसान है, उसका इजहार होना चाहिए। और सोशल मीडिया में हम जो लिखते हैं, करते हैं, बोलते हैं, ज़ुबान की, अपने दिल की सलामती ज़रूरी है, उसकी हिफाजत ज़रूरी है। नाज़ेबा अल्फाज, ख़ासकर ग्रुप में नाज़ेबा अल्फाज लिखें। इस्लाम बताते हुए, इस्लाम की नुमाइंदगी करते हुए हम फेसबुक में ऐसी ऐसी बातें पढ़ लेते हैं इस्लाम के नाम पर, मसलक की तरफदारी में शर्म आती है पढ़ने हुए, पढ़ते हुए शर्म आती है। ऐसे मानो कि वक़ार ही ख़त्म हो गया है, हैबत ख़त्म कर दी इल्म की। ऐसा नहीं होना चाहिए, जचे तुले अल्फाज होने चाहिए, बहुत अफीफ़ होना चाहिए, इफ़त होनी चाहिए, पाकबाजी होनी चाहिए, निगाह की, दिल की, ख्यालात की। और फिर ग्रुप में हो, इनफरादी तौर पर किसी के नंबर पर हो, अल्लाह के लिए, अल्लाह के दीन के लिए गुस्से का इजहार हो हिकमत के दायरे में, तो वो भी होना चाहिए। और जो ग्रुप में नादान बहुत होते हैं, 57 लोग होते हैं, 257 तो हो सकता है, बड़ी तादाद नादान लोगों की भी हो, अनपढ़ लोगों की हो, तेज़ दिमाग लोगों की हो, जो कुछ भी कह देते हैं, तो एराज करना चाहिए ऐसे लोगों को, इनको हवा नहीं देना चाहिए। मदऊ की अगर बात करते हैं, बात ग्रुप की हो, इनफरादी हो, तो मदऊ में बहुत सारे लोग हैं, मुसलमान, मुशरिक, मुलहिद, अकरबा, रिश्तेदार, रिश्तेदार में भी मुसलमान होते हैं, काफिर होते हैं। मैं मेरी अपने आप के अकेले की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं आलमी सतह की बात कर रहा हूँ आपको मैं। तो मुशरिक भी होते हैं, बेटा मुसलमान है, माँ मुशरिक है, मसलन
और दीगर अखरबा काफिर हैं मसलन, इसी तरह से यहूदी, नसरानी, मुनाफिकीन, हमको नहीं मालूम है कौन मुनाफिक है, लेकिन ऐसे होते हैं दीन बेजार लोग। और ऐसे मुसलमान जिनकी तरबियत की ज़रूरत है, तालीम की ज़रूरत है, ऐसा मुसलमान इल्म तो है लेकिन नाफरमानियाँ ज़्यादा हैं उसमें, फिर उन सब में भी किसी की अकल ज़्यादा किसी की कम, किसी में अमल ज़्यादा किसी में कम, कोई बीमार कोई मरीज़, कोई अनपढ़ कोई बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा, कोई मालदार कोई गरीब, और करीबी रिश्तेदार दूर के रिश्तेदार, अपने असातिज़ा अपने तलबा, सब जो हमारे मुकाबिल वो हमारे मधु हैं। तो जब हम मान लीजिए कि हमारे ग्रुप में हम असातिज़ा भी देखते हैं हमारे, हम हमारे असातिज़ा के सामने इस तरह का इजहार करें जिसमें बेअदबी हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। हमारे माँ बाप भी हैं, हम ऐसा लिखें बेअदबी हो ऐसा नहीं लिखना चाहिए, ऐसा कोई मामला अंजाम नहीं देना चाहिए। फैमिली ग्रुप होता है, दोस्तों अहबाब का ग्रुप होता है, उसमें किसी की शादी नहीं हुई रहती, किसी की शादी हुई रहती है, किसी की दिल आजारी हो, किसी का कारोबार उरूज पर है, कोई फिलहाल बहुत ही बदहाल है, कोई सेहतमंद है, कोई बहुत ही बीमार है, गुर्बत का आलम है, ऐसे में स्टेटस ऐसे नहीं डालने चाहिए। कोई अपने घर में बहुत अच्छे से खाना पीना पकाया है, फैमिली ग्रुप में डाल दी कि आज हमारी डिश है और हमारा एक रिश्तेदार है कि उसके घर में इतना पकता ही नहीं है, नहीं डालना चाहिए, इसे दिल आजारी नहीं होनी चाहिए। मदऊ बहुत बहुत किस्म के होते हैं, ऐसे में बहसत आप दाई फेल हो गए, आप फिर आप उसके सामने दावत और तबलीग की बात पेश करेंगे, आप हम गैर मुअसर है, हरगिज़ भी नहीं। आप पर्सनल किसी को भेज दीजिए, इज्तिमाई तौर पर नहीं, स्टेटस पर ऐसी चीज़ें मत डालिए जिसमें किसी की दिल आजारी हो, कोई मरीज पढ़ करके रो दे, आप ऐसा लिखें जिससे मरीज को एक हौसला मिले, फिर आपसे वो करीब हो, फिर आप उसे दावत और तबलीग का काम अंजाम दें, फिर आप उसे कोई बात बताएं। तो बहुत ही मुअस्सिर होना चाहिए हमारा ये किरदार सोशल मीडिया की, सोशल मीडिया पर, और ऐसी कोई बात ना लिखें जिससे किसी को दिल को ठेस पहुँचे। हत्ता कि हम देखते हैं गैर मुस्लिम हो या मुसलमानों में भी कोई हनफी है, कोई जमात इस्लामी का है, कोई वो, मतलब छेड़छाड़ का जो जरिया है ना, ये अच्छी सोच नहीं है, ये अच्छा मामला नहीं। आपको जमात इस्लामी से, जमात तबलीग से आपको किसी मसले में इख्तलाफ है, कुल का कुल इख्तलाफ है, आप हरीस हैं नहीं उनको, उनकी दावत तबलीग के, उनको खैर की तरफ लाने के, आप समझते हैं कि आप खैर पर हैं और उनसे चूक हुई है, आपका मामला कैसा होना चाहिए? मजाक का? आप लतीफ़े जुड़े उनके ताल्लुक से, उनके उलमा का आप मजाक उड़ाएं? ये कतान गलत है, कतान गलत है। लोग तबलीगी जमात से मुतालिक, देवबंदियों से मुतालिक, बरेलवियों से मुतालिक, यानी मतलब ऐसे मालूम होता है कि ये दाई नहीं है, ये कोई मस्खरा इंसान है, ये मुबल्लिग नहीं है, ये कोई जोकर है, ये इतना नादान है, नऊज़ु बिल्लाह। आपको आपको टूट के रोना चाहिए उसके हक में। आप समझते हैं कि आप हक पर हैं, आप समझते हैं कि उनसे चूक हो रही और उसके अंदर नेक नियति तो है लेकिन बात सही नहीं पहुंची, आप आपको कितना दर्द होना चाहिए, और आप लतीफ़ा बनाते हैं, कितने नादान हैं, वो मुबल्लिग है ही नहीं वो। बस लोगों को तकरीरों में हमने मजाक उड़ाते हुए देखा, क्या नादानी है, देखें नऊज़ु बिल्लाह। इस दौर में जबकि बात दूर दूर तक जा रही है, आप मजाक उड़ा करके आप जहाँ माहौल अच्छा है वो माहौल भी बिगाड़ दे रहे हैं। कहीं दो फिरके के लोग अच्छे से मिलके हैं, आपके इस मजाक ने वहाँ भी बदमजगी पैदा कर दी है कि नहीं, बताइए। ये बहुत गलत चीज़ है, बहुत गलत चीज़ है, इसका लिहाज होना चाहिए मदऊ से मुतालिक। और हमारे जो मदऊ होते हैं बहुत साहिब इल्म भी होते हैं, मामूली भी होते हैं, मर्द भी होते हैं, औरतें भी होती हैं, और स्कूल में पढ़ने वाले, कॉलेज में पढ़ने वाले तलबा भी होते हैं, कॉलेज में कारोबारी लोग भी होते हैं, मुख्तलिफ़ मनसबदार होते हैं, बड़े पेशे वाले होते हैं, पढ़ा लिखा तबका और बहुत ऊंचा और हसास तबका होता है। तो आप जब बात करते हैं इज्तिमाई तौर पर मुतवाजिन गुफ्तगू करें, इनफरादी तौर पर फ़र्द का ख्याल करते हुए बात करें। ये सोशल मीडिया है, इसमें आपकी बात ग्रुप में 50 लोग पढ़ते हैं, फिर आपकी शख्सियत नुमाया होकर आ जाती है कि आप कौन हैं, आप किस दर्जा के हैं, आपकी सोच क्या है, ये सब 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 मालूम हो जाता है। 2 मिनट में लोग आपको भगा देते हैं, ये इस लायक नहीं, ये कितने नहीं मतलब बड़ी सोच की बात है कि आप 257 लोगों को हैंडल कर रहे हैं। आपकी बात में उतना वजन होना चाहिए, आप सबको समेटना चाहिए, ये बहुत अहम चीज़ है। इसमें क्या है कि हम अपनी बात को देर पा लोगों तक पहुंचा सकते हैं,
लोग हमसे स्टेटस में रहेंगे, जब देखेंगे कि हम इस लायक नहीं है तो हमको वो ख़ास ऑप्शन है वो उसमें हमको दाखिल कर देंगे और हमारा वो देखना पसंद नहीं करेंगे। ऐसा कतान नहीं होना चाहिए। हम इतने गिरे हुए लोग ना हो कि लोग हमको पसंद नहीं करते हैं। ये और बात है कि अल्लाह का दीन है, अल्लाह के दीन को भी पेश करने में हिकमत होनी चाहिए, कब कौन सी बात पेश करना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। एक तीसरी चीज़ जो अलमनाजुद दावी अलमतल्लिका भी मौजू दावा, दावत व तबलीग का मौजू क्या होना चाहिए सोशल मीडिया से मुतालिक, सभी मौजूद हो सकते हैं लेकिन सबसे पहली चीज़ अल्लाह ताला का तारुफ, अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना, उससे मुतालिक आप किसी का दर्स देखते हैं, एक हिस्सा देखते हैं, किसी की तहरीर देखते हैं हल्का फुल्का हल्के फुल्के अंदाज में, हत्ता कि किसी आयत करीमा से मुतालिक आयतों में कुछ किसी ने कहा हो आप उसकी फ़ोटो भेज दें, इतना तो आप कर सकते हैं। अल्लाह ताला के तारुफ से मुतालिक आप ज़्यादा हसास रहें, ये खला है, एक खला है, वल्लाह मैं आपको कह रहा हूँ। आप लोग यहाँ बैठे हैं छुट्टियों में 10 दिन अपने घर जा रहे हैं, अभी से तैयारी कर लें, अभी से तैयारी कर लें, हल्का फुल्का कायदा लोगों को बताएं, अपने वालिदैन को, अपने भाई बहनों को, अपने रिश्तेदारों को, अपने अड़ोस पड़ोस को हल्का फुल्का कायदा बताएं, तफसीलात में ना जाएं, उनको उसकी उतनी हाजत नहीं रहती है इल्ला के कोई पूछ ले, लेकिन अल्लाह ताला के कम अज़ कम 5 नामों का तारुफ करवा के आ जाइए। अल्लाह का एक नाम है अल्लाह, अल्लाह का एक नाम है अर्रहमान, खैर मैं कहीं और चला जा रहा हूँ, लेकिन आप जो इतना कीजिए इस और सोशल मीडिया में तो इसकी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। स्टेटस भी है आपका अल्लाह ताला का एक नाम, मिसाल के तौर पर अल हसीब आप लिख दीजिए, इसका माना क्या है, आप अपनी ज़िंदगी में इसको कैसे इस्तेमाल करें 2 लफ्ज़ों में। दूसरे दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन का एक नाम अल हकीम आप लिख दीजिए, क्या है उसमें हिकमत का एक पहलू लिख दीजिए। अल्लाह ताला अल वारिस क्या माना एक लिख दीजिए, आप नकल कीजिए किसी आलिम को पूछ के कीजिए। अल्लाह का तारुफ ही नहीं है क्या, इसमें कितने हसास होने चाहिए हमको बताइए, ये बहुत ज़रूरी है। अपनी शख्सी तारुफ के लिए उसको इस्तेमाल करके अपनी दुनिया की हद तक मत कीजिए, अपनी आखिरत बनाइए, अपनी जन्नत बनाइए, लोगों को जन्नत के दरवाजे खोलने का जरिया बना दीजिए। अपने स्टेटस से जो आप अपने इनफरादी चीज़ के मालिक हैं अपना शख्सी तारुफ भी करा सकते हैं आप उसे दूसरों की जन्नत का जरिया बन जाइए। सुभान अल्लाह कितनी बड़ी बात है। इसी तरह से क़यामत तक इस्लाम बाकी रहेगा, इस तरह के मौजूआत होने चाहिए सोशल मीडिया में, अल्लाह का तारुफ, इस्लाम बाकी रहेगा। आप वजन दीजिए इस पर। शेख अल्बानी को अल्लाह जज़ाए खैर दे रहमतुल्लाह, आपने सिलसिलतुल अहादीस सैया का आगाज़ किससे किया आपने, अल मुस्तकबिलु लिल इस्लाम, आगाज़ ही वहाँ से किया आपने। सुभान अल्लाह इतना यकीन होना चाहिए और बताना चाहिए, और तौहीद की दावत देनी चाहिए, शिर्क से आगाह करना चाहिए। अल्लाह का दीन ये इसमें कितना युसर है, कितनी आसानी है, कितनी समाहत है लोगों के लिए, इसमें कितनी वसात है, कितनी गुंजाइश है। हर इंसान जिस पोजीशन में है उस पोजीशन में रहते हुए ही वो अल्लाह की इताअत का पाबंद है। इसको नुमाया करने की कोशिश करें ताकि कोई भी आदमी उज्र पेश ना करे, भाई आपको उज्र है ना, ठीक है ये मत करो, इतना करो बस, इतना भी उज्र है ठीक है वो भी मत करो, वो कर लो बस, मत वजह हो गया आपको, ये लोगों को बताने की ज़रूरत है। कुरान मजीद की अजमत, उसकी तज़ीम, ये बताने की ज़रूरत है। इस्लाम के खसाइस में से इस्लाम सरापा खैर वाला दीन है, इसको बताने की ज़रूरत है। बात मदरसे के अंदर तकरीर करने की नहीं है, बात सोशल मीडिया की है, जहाँ इस्लाम के सख्त तरीन दुश्मन भी होंगे, मुनाफिकीन भी होंगे, इस्लाम को नहीं पसंद करने वाले वो लोग होंगे, इस्लाम बेजार लोग होंगे, मैं वहाँ तक की बात कर रहा हूँ। तकरीर करते हैं हम जुमेरात के दिन, एक दिन इतवार के दिन, बहुत हल्का मामला है, उसकी तहकीर नहीं, उसकी तहकीर नहीं। मैं बताना चाह रहा हूँ कि इस मामले को हम आगे बढ़ाएं, तो ये बड़ी अहम चीज़ है। इसी तरह से जो जाहिलियत के जो मसाइल हैं उसका इब्ताल, कि वो बातिल हैं, वो गलत हैं, उस पर गुनाह मिलेगा, अल्लाह के दिन में वो चीज़ मकबूल नहीं है, इस तरह की चीज़ें हम मौजूआत का इख्तियार करें, ग्रुप में, स्टेटस में, फेसबुक पर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत एहतराम, आपकी तौकीर, उसका माना मफहूम क्या है, उसकी शक्लें क्या हैं, वो हम बताएं अपने ख़ानदान वालों को, अपने घर वालों को, उनको नहीं मालूम है। अल्लाह के रसूल की मोहब्बत कौन नहीं करता बताइए, आप कौन नहीं करता बताइए, सब करते हैं, शक्लें बताइए, तौकीर का मसला क्या है, अल्लाह के रसूल की इज्जत कैसे की जाती है अल्लाह के रसूल की, वो बताइए। इस्लाम में दाखिल होना, चाहे काफिर हो चाहे मुसलमान हो, कि अल्लाह की इताअत के करीब आना, उसकी तरफ रगबत दिलाने वाली बातें करना चाहिए, क़यामत की नशानियाँ उससे मुतालिक गुफ्तगू करना चाहिए। इसी तरह से हुकूक की अगर बात करते हैं,
हुकूकुल इबाद, वालिदैन, बीवी बच्चे, नाफरमानियों से तहजीर कराना कि ये गुनाह करने से कितना क्या लाजिम आता है, ये गुनाह करने से क्या लाजिम आता है, अपने अकरबा पर, यतीमों पर, मसाकिन पर एहसान करने पर उभारना चाहिए, ज़कात की अदायगी पर उभारना चाहिए, सच्चे और खालिस तौबा करने पर लोगों को उभारना चाहिए। नफिल रोज़े जो रमज़ान से ज़ायद हैं, जिसकी ताकत है उभारना चाहिए। आप नहीं रखते हैं साल भर, आप उभारिए, जिसकी ताकत है वो रख ले, अल्लाह ताला आपको अजर अता करेगा अगर आपकी ताकत से बाहर है। इसी तरह से दुनिया में गुम होने से लोगों को आगाह करना चाहिए। आखिरत छोड़कर दुनिया को कमाना ये गलत है। दुनिया कमाते हैं आखिरत के हुसूल के लिए, इस तरह का जहन बनाना चाहिए। अब खूब मालदार हों, खूब मालदार हों, बताइए खूब कमाइए, आपका आपकी सोच क्या होनी चाहिए, उस पर लोगों की तवज्जो दिलाइए। हम जब कहते हैं आखिरत आखिरत, तो लोग इसका यह नतीजा निकालते हैं, अब मैं दुकान नहीं खोलना, अब मैं नहीं कमाना, अब मैं अच्छा नहीं खाना। नहीं, खूब खाइए, पहले से अच्छा कमाइए, लेकिन आपका नतीजा क्या होना चाहिए, इसका फ़ायदा क्या होना चाहिए, सोच क्या होनी चाहिए आपकी। आप जिंदगी में कमा लें, आप सिद्दीक़ अकबर की धूल तक नहीं पहुँच सकते, बताइए आप उनको, ऐसे उतने मालदार नहीं बन सकते आप। आप बोलिए अब्दुलरहमान बिनऔफ का मुकाबला कर सकते आप मालदारी में, बोले नहीं कर सकते, लेकिन आप वैसे बनो, ऐसे बताइए लोगों को, किसने कहा कि आप मालदार नहीं बना, आपको मालदार बनना है आपको, लेकिन आप बनो अब्दुलरहमान बिनऔफ की तरह, लेकिन वैसे मालदार तो बन नहीं सकते आप, ये आप बताएं आँख में आँख डाल के, थोड़े ना हम आपको गरीब बनने की बात कर रहे हैं, खूब मालदार बनिए। इसी तरह से अजाब कब्र, कब्र की नेमतें, इस ताल्लुक से मौजूआत होने चाहिए गाहे बगाहे। लोगों को बातिल तरीके से माल खाने से आगाह करना चाहिए। अपने ख़ानदान में हम बहुत काम कर सकते हैं जिसको आसानी हो, मुयस्सर हो, और लोगों को लगे हाथों ये बताना चाहिए। अल असलु फिल अशिया अल इबाहा, अल असलु फिल इबादात अल हज़्र, हल्के फुल्के अंदाज में मुकर्रर मुतअद्दिद मिसालें देकर के समझाएंगे। अब मैं इसकी तफसील में नहीं जाना चाहता हूँ, आप समझाएंगे तो बहुत आसानी से एक बड़ा मसला हल कर सकते हैं, बड़ी बड़ी बातें आप बता दे सकते हैं बाद में इंशाल्लाह। इसी तरह से मौजू और दावा में ये भी होना चाहिए कि असलुल ईमान, उसूलुल ईमान के उसूल, ईमान के उसूल, इस्लाम के उसूल ये बताना चाहिए। इल्म, शरीयत का इल्म हासिल करने पर उभारना चाहिए, और ग्रुप में, स्टेटस में, वक्त ज़रूरत, गाहे बगाहम, कभी अमूमी तौर पर, कभी खसूसी तौर पर, जिस फ़िरक़े से, कभी कोई बातिल फ़िरका है, कभी कहीं से कोई ख़ास मसला है, चूक हो रही और उसका ज़रर बहुत आम है, उसका इजाला करते रहना चाहिए। और ये भी होना चाहिए कि लोगों को गाहे बगाहे दुआओं पर उभारना चाहिए। जैसे हम देखते हैं ना, जुमा का दिन आता है, लोग कहते हैं कि दुरूद शरीफ पढ़ो, बहुत अच्छी बात है, खुशाइन बात है, सूरह कहफ पढ़ने की बात आती रहती है माशाल्लाह, लोग स्टेटस पर डालते हैं, ऐसा होना चाहिए। लोगों की तस्कीर हो दुआओं पर, तिलावत पर, ऐसी तस्कीर होती रहनी चाहिए, एक खुश आइंद बात है जो हम सभी लोगों में इज्तिमाई तौर पर देखते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इसी तरह से ग्रुप में गाए बगाए या अपने स्टेटस पे फेसबुक में लिखना चाहिए कि गुफ्तगू के अंदाज क्या होते हैं, उसलूब क्या होते हैं, बड़ों के साथ कैसी गुफ्तगू होती है, किसी पर नकद करना हो कैसे नकद किया जाता है, इसकी तंबीह होती रहनी चाहिए। सलफ सालिहीन की सीरत को कभी इख्तिसार से, उनकी ज़िंदगी को कभी, ज़िंदगी का एक गोशा, एक पहलू, कभी उनकी इबादत, कभी उनका हुस्ने सलूक, कभी उनकी तालीम, कभी उनकी कुर्बानियाँ, कभी उनकी सोच, कभी उनका सफ़र, कभी उनका कोई मामला पेश करते रहना चाहिए गाय बगाए। आप इसको एक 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 ज़िंदगी का सिलसिला बना लें कि मैं आज मतलब तीसरी सदी का पेश करूँगा, चौथी सदी का, एक मुफस्सिर का, एक मुहद्दिस का, कुछ ना कुछ इसमें हलचल रहनी चाहिए, लोगों को तारुफ देते रहना चाहिए। इसी तरह से अल ईमान बिल क़दर, क़दर से मुतअल्लिक लोगों को बताते रहना चाहिए हल्की फुल्की बातें, और नजात के जो असबाब हैं उस पर भी लोगों को बताते रहना चाहिए। सफ़र से मुतअल्लिक आदाब हैं ये भी लोगों को बताते रहना चाहिए। इसके साथ जो आखिरी बात है कि वसाइल के तौर पर, अगर आप किसी ग्रुप में हैं वो आपके लिए एक वसीला है, आपके पास स्टेटस है वो आपके पास एक वसीला है, प्रोफाइल है वो आपका एक वसीला है, फेसबुक है वो आपका एक वसीला है। अगर आप में इतनी कुव्वत है, आप एक ग्रुप बना सकते हैं जिसमें आप सभी लोगों को शरीक करेंगे। वो दो तरह के होते हैं, आप चाहे तो ऐसा ग्रुप बनाएं जिसके आप मालिक हैं, आप शर्त रखिए कि ऐसा और ऐसा और ऐसा होना चाहिए,
क्यों नहीं कर सकते? सभी कर रहे हैं, फर्दन फर्दन भी कर सकते हैं। आप किसी ग्रुप में अपने दिल की बात नहीं रख सकते, किसी ग्रुप में आप अपनी बात मुकम्मल तौर पर नहीं रख सकते। अपना जाति ग्रुप बनाइए, क्या बात है बताइए, जाति ग्रुप बनाइए, अपने हम ख्याल लोगों को जोड़िए और उसमें अपनी बात दिल की बात मुकम्मल रखिए, निकाश कीजिए, मनवाइए, उभारिए लोगों को। जिसको निकलना चाहे वो निकल जाएगा, लेकिन आप अपने दिल की बात पूरी रख सकते हैं। हर ग्रुप में नहीं रख सकते, आप अपना ग्रुप बनाइए और उसमें आप लॉक कर दीजिए कि आपके अलावा कोई नहीं लिखेगा, आप अकेले लिखिए और अपनी दिल की बात पूरी रखिए। आपके चाहने वाले, आपके अकीदतमंद, आपके मातहत लोग, आपसे जुड़े लोग सुनेंगे, पढ़ेंगे, करेंगे। देखिए कितना अपना एक मामला होना चाहिए। अगर आप वेबसाइट बनाते हैं अपनी जाति, आप बनाइए, अपनी बातें डालिए, अपने पसंद के, पसंद से मुराद जिनको आप देखते हैं कि जो है इस पहलू में सारे उलमा के आप रख लीजिए, जो जो छोटे छोटे अज्जा होते हैं, आप अपने ग्रुप में अपने पसंद से मुआफिक कि इस मौजू के लिए इनको डालना चाहिए, ये ज़्यादा मुअसर हो सकते हैं, इस मौजू के लिए उम्मत के लिए ये ज़्यादा मुअसर हो सकते हैं। आप लोगों को दीजिए, आप इंतखा करके दीजिए, अपना ग्रुप बनाइए। कोई आपसे पूछता है कि मुझे इस मौजू पर दीजिए, आप देखे खंगालिए, हाँ मैं इनका नहीं इनका दूंगा, इनका देंगे तो वो फिर मुश्किल हो जाएगी, इनका दूंगा मैं। इंतखा कीजिए आप कितना अजीम काम अंजाम दे सकते हैं। फ़र्द फ़र्द फ़र्द, मैं वल्लाह बता रहा हूँ, मैं आप लोगों के लिए ही नहीं कह रहा हूँ, मैं आपको, बहुत सारे लोग कर सकते हैं, बहुत सारे लोग कर सकते हैं। शायद मैं नहीं कर पाऊँ, इतनी बातें बोल रहा हूँ, शायद मेरी ताकत में नहीं है, मेरे अंदर इतनी हिम्मत नहीं है, किसी में है तो वो कर ले, अपने आखिरत बना ले। और मैं मशवरा दे रहा हूँ, एक सलाह दे रहा हूँ, एक तजवीज़ रख रहा हूँ, ये एक होना चाहिए, खुतबा देना चाहिए, अहले इल्म के लिए मैं बता रहा हूँ, दर्स देना चाहिए, इल्मी नदवात कायम करना चाहिए अपने ग्रुप में, या मुज़ाकरा इल्मिया कायम करना चाहिए। और मुतअद्दिद उमूर होते हैं, रसाइल वगैरह लिखना, इसके ज़रिए से इस सोशल मीडिया में हम मुतअद्दिद काम अंजाम दे सकते हैं। बातें बहुत सारी हैं, मैं इसी पर इक्तफा करता हूँ कि इस एहसास के साथ कि सोशल मीडिया से मुतालिक हम कितना फ़ायदा उठा सकते हैं, फ़ायदा पहुंचा सकते हैं, कि मैं शायद सारी बातें ना बता सकूं। मैंने अल्लाह से दुआ की, तौफीक मांगी और हिम्मत की, अल्हम्दुलिल्लाह कुछ चीज़ें मैं आपके सामने पेश करूं पूरे एतराफ़ के साथ कि जो हक़ अदा करना चाहिए शायद मैं नहीं कर सका हूँ, लेकिन एक जो एक रुख दिया हूँ सोचने के लिए, जो बातें मैंने आपके सामने रखी हैं, जो हमारे मुशाहिदीन भी हैं वो इस मामले को सामने रखें, और ये खामोशी के साथ इनखिलाफ बर्पा करने वाली चीज़ें हैं। लोग मुल्क के काये पलटते हैं सियासी एतबार से, इससे बड़ा क्या किरदार क्या हो सकता है कि हम खामोशी के साथ बिइज़्निल्लाह इंसान की ज़िंदगी बदल दे रहे हैं, दिल बदल दे रहे हैं बिइज़्निल्लाह ताला, सोच बदल दे रहे हैं, घराना बदल दे रहे हैं। एक तरफ जहन्नम है, एक तरफ जन्नत है, हम उसको यहाँ से बिइज़्निल्लाह ताला यहाँ लेके आ जा रहे हैं। भला बताइए इससे बड़ा किरदार कोई दुनिया में हो सकता है क्या? इतने बड़े किरदार के लिए अल्लाह ने अम्बिया को भेजा, उस मिशन पर हम चल रहे हैं, इससे बड़ा किरदार क्या हो सकता बताइए? तो सोशल मीडिया जो है इसके ज़्यादा इस्तेहकाक हम रखते हैं, इसको अपनी आखिरत बनाएं और बैठ के सोचें। जैसे एक आदमी का बड़ा मदरसा है, बड़ा इदारा है, किसी की बड़ी बिल्डिंग है, बड़ा बिजनेस मैन है, बड़ा कारोबार है, कैसा सोचता है बैठ के, वैसे ये हमारी बहुत बड़ी दुनिया है, छोटी नहीं। मेरा व्हाट्सअप ग्रुप, मेरे स्टेटस, मेरी बहुत बड़ी मिल्कियत है, बहुत बड़ी दुनिया है मेरी, 100 अफराद मुझसे जुड़े हुए हैं, 200 अफराद मुझसे जुड़े हुए हैं, कितना बड़ा मालिक हूँ मैं, 200 लोगों के दिल गोया के मेरे हाथ में हैं, सोच मेरे हाथ में है, कैसे बदल सकता हूँ मैं उनको, 200 घराने मेरे हाथ में हैं, अंदाज़ा लगाइए कि हम कितने बड़े लोग हैं, इस अंदाज में सोचिए। बात गुरूर की नहीं है, बात जो है एहसास बरतरी की, सोचने की बता रहा हूँ मैं आपको। इतना बड़ा ज़खीरा हमारे पास है, हम क्या कुछ कर सकते हैं, लेकिन हम कहते हैं कि मेरे पास प्लेटफार्म नहीं, ये नहीं, वो नहीं, वो नहीं, वो नहीं, वो नहीं, रोते रहते हैं, गलत बात है। ये ऐसा प्लेटफार्म है, खुद का ग्रुप बनाइए, गोया का आप स्टेज बना रहे हैं, आप ही मुकर्रर हैं, आप ही बोल रहे हैं, सामयाइन तो खिंच के आएंगे आपके पास। रखिए अपनी बात, और आप नहीं कर सकते बात अपनी, किसी की बात को रखिए,
किसी को बुलाइए, मधु कीजिए, यानी किसी आलिम का सुनने के लिए दीजिए उनको। हमने बहुत सारे लोगों को देखते हैं स्टेटस पर लिंक डाल के रखते हैं यूट्यूब की कि ये यहाँ से जाके आप सुन लीजिए। आपने ना दर्स दिया, ना आप उसके इंतज़ामिया हैं, ना आपने रिकॉर्डिंग की, आपको वो चीज़ पसंद आई, आपने डाल दिया, किसी के लिए खैर का जरिया बन गए, सुभान अल्लाह, किसी ने सुन के अपनी ज़िंदगी बदल दी। इतना भी नहीं कर सकते हम, ऐसे बहुत सारे लोग करते हैं। लेकिन ये बहुत अलमिया है, बहुत सारे लोगों को हमने ये भी देखा, शर्म आती है, जिनके हाथ में मदारिस के असानीद हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, इसे वाहियात डाले रहते हैं ग्रुप में, मैंने देखा है स्टेटस पर, शर्म आती है कि नहीं सुभान अल्लाह, यानी 8 साल पढ़ने के बावजूद, यानी इनको इनके हाथ में सनद दी गई कि आप मिंबर के हैं, मेहराब के हैं, कायद हैं, रहनुमा हैं, आप दाई अल खैर हैं, और आपका ये स्टेटस है। शैतान भी शर्मा जाए, एक आम इंसान भी शर्मा जाए, घर के निजी मसाइल, बीवी मियाँ बीवी के झगड़े, मियाँ बीवी के मसाइल, जैसे एक औरत दुबली पतली थी शादी से पहले, मर्द बहुत मोटा ताज़ा था, शादी के बाद मर्द जो है ये हो गया, वो मोटी ताज़ी हो गई, उसको इसको मैं किसकी बात कर रहा हूँ जिसके हाथ में मदरसे की सनद है, ये पढ़ के ये देख के हंसी नहीं आती, खून खोल जाता है, गैरत जाग जाती है, पता नहीं किस तरह से लोगों की सोच इतनी नीचे उतर आती है, नसरुल्लाह सलामा। तो ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें नेक समझ अता करें, सआदतमंद मुसलमान बनाए, और अल्लाह ताला हमारी इस नशिस्त को जिस मकसद के लिए कायम की गई है अल्लाह ताला इसे कबूल फरमाए। इस दौर का सोशल मीडिया जो फ़र्द फ़र्द की मिल्कियत में है, अल्लाह ताला हमें इतनी तौफीक अता फ़रमाए, इतनी समझ अता फ़रमाए कि हम अल्लाह ताला के तकर्रुब का इसको ज़रिया बनाएँ, लोगों को अल्लाह से जोड़ने वाला बना दें, और खूब हम भी अल्लाह ताला से जुड़े रहें, और अल्लाह ताला हमारी इस नशिस्त को कबूलियत अता फ़रमाएँ। जामिया के जो इंतज़ामिया हैं, शेखुल जामिया खालिद मुशर्रफ हाफिज़हुल्लाह, उनके नायब शेख अब्दुल मजीद हाफिज़हुल्लाह, और जो मुआविनीन हैं, जितने भी हजरात हैं जिन्होंने मेरी रग़बत तो नहीं थी, आप लोगों की मोहब्बत थी, अकीदत थी, अपनाइत थी, और आप लोगों की का इसरार था, तो ये आपने अपने हाथों से मेहनत से आपने इसको अंजाम दिया है, अल्लाह ताला इसे कबूल फरमाए, और हमारे अहले खाना को भी जिनका सपोर्ट बहुत रहता है, अल्लाह ताला इन सब की हसनात में इसको शुमार फरमाए। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका वअतूबु इलैक।